आज की पेंटिंग हम बनाएंगे घर के बाहर। मुझे अक्सर मन होता है नेचर के पास पेड़ की छाव में कुछ पेंट करने का। यहाँ ना सिर्फ बहुत सुकून मिलता है बल्कि साथ ही मिलते हैं पेंट करने के लिए इतने सारे ऑप्शंस। आखिर क्यों रोज रोज फोन में पिक्चर देख के पेंट करना जब हम लाइव पेंट कर सकते हैं। तरह तरह के पेड़ पौधे, खुला आसमान, चहचहाते हुए बर्ड्स और कितना कुछ। सिटी से दूर, लाइफ की रेस से दूर। सच में ये एक्सपीरियंस काफी रिलैक्सिंग है। यहाँ तो मानो ब्रश अपने आप ही चलने लग रही है। और जब लोकेशन हो इतनी प्यारी तो फाइनल रिजल्ट क्यों ना हो अच्छा।